रुको, मैं गेहूं की रोटी हूँ। मुझे ज्यादा खाओगे तो वेट बढ़ेगा और शुगर भी चढ़ेगी। मैं बाजरे की रोटी हूँ। डायबिटीज को काबू में रखता हूँ और ठंड में बॉडी गर्म रखता हूँ। मैं मक्की की रोटी हूँ। बॉडी को एनर्जी देता हूँ और इम्यूनिटी मजबूत करता हूँ। मैं ज्वार की रोटी हूँ। वेट लॉस चाहिए तो मुझे चुन। कम कैलोरी में पेट भरेगा और शुगर अपने आप कंट्रोल में रहेगी। मैं बेसन की रोटी हूँ। मैं हाई प्रोटीन हूँ, इसलिए मसल ग्रोथ मेरी पहचान है। जिसे सही रोटी चुननी नहीं आती और रोज गलत खा रहा है, उसे ये वीडियो अभी भेज दें।